केशव क्या हुआ? भाऊ फंस गया भाऊ। भाऊ शेखावत बैलगाड़ियों से रास्ता बंद करके खड़ा है भाऊ। वो गोलियों की आवाज है क्या? शेखावत गोली चला रहे भाऊ। एक काम कर, तू कूद जा, क्या? ट्रक को छोड़ और निकल। लेकिन इतना सारा माल छोड़ के कैसे निकलूं? मेरे लिए माल कीमती नहीं है, तुम सब कीमती हो। सबको लेके निकल वहां से। सब लोग ट्रक छोड़ो और कूद जाओ। ठीक है भाऊ। भागो सब।